दोस्तों सुबह हो गया, चंदा मामा जग गया। तुमने लेकर समझ गए होंगे कि मैं आज उसी टैंक की लेकर से मैं हेलीकॉप्टर चुराऊँगा। हेलीकॉप्टर बहुत ही फैशन वाला है, बहुत ही स्टाइलिश है, क्योंकि ये अपडेट 2.3 है। लोकेशन ठीक है, देखिए मैं पहले से ही ठीक कर रखा था। कार से धुआं धुआं छूट गया है दोस्तों, धुआं निकल रहा है। इसलिए लो इसे डुबा दिया। तो चलो अब ऐसे ही चलते हैं। कार कहीं के पानी में भी धुआं छूट रहा है तुझसे। आपको पता होगा कि गेमिंग वीडियो में हर समय बातचीत करते रहना चाहिए, पर मुझे इतना बातचीत अच्छा नहीं लगता, फिर भी मैं कर रहा हूँ, वो ही ज़्यादा है। मुझे एम्बुलेंस से ही जाना चाहिए, क्योंकि मेरे आसपास अभी एम्बुलेंस ही रहते हैं। चलते हैं दोस्तों। मुझे कहने में गलती हो गई, एम्बुलेंस नहीं, पुलिस का मेरे पास रही तो एम्बुलेंस नहीं कहाँ चलेगा रास्ते पे। दोस्तों मिशन कंप्लीट, हेलीकॉप्टर चुरा लिया हूँ। देखिए ये है हेलीकॉप्टर, अब देख ही रहे होंगे। तो दोस्तों मैं अब चलता हूँ। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब, उम्मीद है चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे आप लोग, क्योंकि आप लोग बहुत ही अच्छे हैं, प्रॉमिस। इसलिए बाय बाय। आज की वीडियो इतनी ही थी, तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जब लोग आप सीख गए होंगे कैसे हेलीकॉप्टर चलाते हैं, तो बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, तो सो हैप्पी रहना। उम्मीद है आप लोग स्वच्छ रहेंगे। तो
गुड बाय। वीडियो बंद करते हैं। ये बात मैंने कर दी, लेकिन अब हम थोड़ी सी एड करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब मत भूलना। हाँ, हेलीकॉप्टर कहीं गायब न हो जाए, तो ऐसा घूमता हूँ। सब्सक्राइब कर लो चैनल। वीडियो खत्म होने वाला है। दोस्तों बाय बाय, टाटा, बाय बाय, सी। अरे क्या निकल गया दोस्तों, बाय बाय। फिर